कार ड्राइविंग गेम। इस गेम का पार्ट 2 होने वाला है। इस गेम में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है, इसलिए इस गेम में बने रहेगा। चैनल पर नहीं, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। चलते गेम को स्टार्ट करते हैं। थोड़ा सा लोडिंग लेगा, इसके बाद गेम स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ सिलेक्ट कर लेना, यही कार हम लोग का है। गाइस, गूगल ने एक ऐसा धमाकेदार ऐप ऐड आ गया, अभी क्लोज का ऑप्शन आएगा। यही लड़का कार चलाएगा। ये इसको लेना है, अभी नहीं है पैसे इतना। यहाँ से किसी को भी सिलेक्ट कर लेना है। थोड़ा सा वेट लेगा। थोड़ा सा वेट किए, लोडिंग लेने के बाद फुल आ जाएगा। तब तक आप लोग क्या कीजिए, वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलते अपनी गाड़ी के पास। गेम बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार आने वाला है, इसलिए बने रहेगा वीडियो को। एक सेकंड में अपना हेवी रफ्तार में रुक गया। अभी रेसिंग स्टार्ट नहीं हुआ, अभी ऐसे करेगा रेसिंग स्टार्ट होगा, एक्सेप्ट का ऑप्शन आएगा। एक्सेप्ट का ऑप्शन आ गया। अब हमारा यहाँ से रेसिंग स्टार्ट होगा। यहाँ से बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है, इसलिए बने रहेगा वीडियो पे। तो हल्का में जाए, स्पीड बहुत ही हेवी स्पीड होगा। वो स्पीड का नतीजा। तो गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट किसी नए गेम में। तब तक इस एक गेम तो हार चुके हैं, फिर से खेलेंगे दूसरा गेम। तब तक ले वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बाय।